मध्य प्रदेश में मिली हार के बाद कांग्रेस ने कमलनाथ की जगह जीतू पटवारी को कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष की जिम्मेदारी दे दी है। मंगलवार को जीतू पटवारी ने भोपाल में पीसीसी दफ्तर पहुंचकर कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष का पद संभाला। इस दौरान रास्ते में उनका क्रेन और बुलडोजर से माला पहनाकर स्वागत हुआ।